हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग्स। दोस्तों देखिए, एक ग्लैमर का बाइक आया हुआ है। हीरो कंपनी ग्लैमर का बाइक आया हुआ है। इसका स्टार्टिंग प्रॉब्लम है दोस्तों। और ये देखिए, हमने कार्बोरेटर खोल लिया है, ये देखिए। और इसका प्लग भी खोलेंगे, ये देखिए, ये प्लग है, ये प्लग भी खोलेंगे, देखेंगे इसका स्टार्टिंग का प्रॉब्लम क्या है। तो बासु रिंग रेस ले लो, 16-17 का ले लो। हाँ, तो ये प्लग खोलो। हाँ, खोलो। Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day, whispering pines, secrets untold. तो देखिए दोस्तों, ये प्लग भी खुल लिया है। और ये देखिए प्लग का हालत क्या हो गया है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, पूरा काला हो गया है। ये बाइक धुआं भी दे रहा है, तो इसको साफ करना पड़ेगा, या नया लगाना पड़ेगा। तो साफ करके देखते हैं। बस इसको साफ करिए। कपड़ा ले ली ना, वो है कपड़ा। Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. ये देखिए दोस्तों, इसको साफ कर लिया है और इसको यहाँ लगाएंगे अभी। तब तक ये साफ कर लेता हूँ कार्बोरेटर हुए। देखते दोस्तों, बस
ऊपर যাব নেকি? और एक बोल्ट किट हो गया। देखिए दोस्तों, हम अभी ये कार्बोरेटर लगा चुका है, ये लगाए हैं और अभी प्लग लगाएंगे। ये देखिए अभी प्लग लगाएंगे इधर। लगाओ, अच्छे से लगाओ, ये छेद नहीं लगेगा तो दिक्कत हो जाएगा। हाँ, हाथ से पकड़ो। ये देखिए दोस्तों, अभी प्लग भी लगा के हो गया है और इसका जो ऑयल पाइप है इसको लगाएंगे। गिर गया इधर, ऑयल उधर से खोलो तो आया है कि नहीं देखना पड़ेगा। थोड़ा सा खोल के देखो, थोड़ा खोलो। हाँ बस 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 हो गया। अच्छा ऑफ कर दो। अभी देखिए दोस्तों, ऑयल पाइप भी लगा दिया है। हाँ ये लगाओ। हाँ हो गया है। अभी ऑयल खोलो। खोल दिया? हाँ अभी सभी लगाओ। ये है। अभी देखते हैं दोस्तों इसका स्टार्ट हो गया है या नहीं। ये सेल्फ लगाया है। अभी नहीं है, ऑयल को गिरने दो। इस कार्बोरेटर में इसमें ऑयल आने दो, तब देखेंगे। थोड़ा रुकना पड़ेगा। पूरा खुल गया। आप ही मारो तो पकड़ो ग्लास को।
ये देखिए दोस्तों, स्टार्ट हो गया है अभी। ये देखिए, थोड़ा धुआं भी फेंक रहा है। ये देखिए, तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी दबा के रखिए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए।